अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों धूप अच्छी खासी निकली हुई है। फिर हमने चेक किया बर्तन, परिंदों वाले बर्तन को, उसमें भी ठीक है। अभी डालना है, पानी वगैरह डालेंगे, रोटी डालेंगे। पौधों को चेक किया है, इनको भी पानी वगैरह देना है। अभी इनको भी पानी वगैरह देते हैं। फिर हम चल पड़े चेक करने, मुर्गियों का चेक किया, इसमें भी डालना है अभी। और चल पड़े हम मुर्गियों को खोलने के लिए। मुर्गियों का दरवाज़ा खोल रहे थे। मुर्गियों का दरवाज़ा खोला तो ये देखें मुर्गियाँ भी तंदुरुस्त हैं, ठीक हैं। तो मुर्गियाँ भी बाहर निकल रही हैं। अभी से दरवाज़ा खोलते हैं तो जल्दी जल्दी बाहर आ जाती हैं। तो इसके साथ हम भी चेंज करते हैं, अभी चीज़ें वगैरह डालते हैं। ये हमने रोटी उठा ली, रोटी डालते हैं अभी। ये मुर्गियों वाले बर्तन के अंदर भी डाल देते हैं ताकि ये मुर्गियाँ खाने लग पड़े। अभी इसके अंदर पानी वगैरह भी डालना है। अभी तो ये रोटी वगैरह डाल दी, इसको हल्का हल्का तोड़ देते हैं तो ताकि ये अच्छे से भिगो हो जाए और ये अच्छे तरीके से खा लें। फिर भी हम चल पड़े पानी डालने के लिए, मग रखा पानी डालने के लिए। और ये मुर्गी आ रही है, चेक कर रही है कि पानी वगैरह डाला है, अभी नरम हो रही है कि नहीं। ये देखें जो पहले की पड़ी हुई थी कुछ खा रही है अभी वो। और पानी भर गया, हम इसके अंदर पानी डालते हैं। पानी डाल के हमने इसको फुल कर दिया। ये देखिए पानी डाला हमने, वो रोटी सारी भिगोई गई अच्छी तरीके से। अभी और पानी भरते हैं। ये हमारी मुर्गा अभी जो मुर्गी भी है, ये दोनों खा रहे हैं, अभी दाने वगैरह खा रहे हैं, दाने डाले हुए थे। पानी भी भर के अभी हम पानी डालते हैं साथ में। अभी हम चल पड़े पौधों को पानी डालना है। दोनों पौधों को डालते हैं, तीनों को पानी वगैरह डाला हमने। फिर से भरते हैं पानी और अपने बर्ड्स को, जो परिंदे वगैरह आते हैं, कौवे वगैरह, चील वगैरह, उनके लिए रख देते हैं ताकि वो भी आएँ और पानी वगैरह पिए। साथ तो रोटी भी कोई होती है, वो भी खा लें। ये मुर्गी देखें, अभी मुर्गा और मुर्गी दोनों आगे हुए हैं खाने के लिए। पानी भर के है, पानी डालने के लिए लेके जा रहे हैं। अभी इसको पानी में भर देते हैं, इसका फुल कर देते हैं पानी के साथ। ये फुल हो गया, अभी कुछ बच भी गया है तो हम ये इस पौधे के अंदर भी पानी डाल देते हैं। चलें, ये भी फुल हो गया। अभी डालते हैं रोटी। ये जो परिंदों वाला बर्तन है, इसके अंदर भी वो हमारे टुकड़े वगैरह बच जाते हैं ना, अक्सर रोटी बच जाती है कुछ ना कुछ, तो हम रख लेते हैं इस ताकि ज़ाया भी ना हो और काम भी आ जाए। फिर हम इसके रोटी के टुकड़े करते हैं, कुछ टुकड़े करके तो डाल देते हैं पानी के अंदर। काफ़ी ज़्यादा टुकड़े हो जाते हैं ना तो अच्छी तरीके से आसानी से खा लेते हैं परिंदे भी। ये ना अक्सर नीचे भी गिरा देते हैं, अगर कहीं हो ना बड़े हुए ज़्यादा टुकड़े हों तो नीचे गिर जाते हैं, उठाए नहीं जाते, उनसे बाहर निकल जाते हैं, नीचे गिर जाते हैं, फिर वो खाते नहीं हैं। और निकालते हैं, वो निकाल के लेके चले जाते हैं। अभी ये देखिए, ये नीचे पड़े हुए हैं काफ़ी टुकड़े, ये नीचे से उठाते हैं टुकड़े, ये भी पानी के अंदर डाल देते हैं ताकि ये भी जो है दोबारा से खा लिए जाए, ज़ाया ना हो। के अंदर डाला और ये देखिए हमारी रोटी थोड़ी सी नरम हो गई है और मुर्गी और मुर्गा दोनों खा रहे हैं रोटी। इनको ये रोटी वगैरह पसंद आती है काफ़ी। भी ये डरने लग पड़े हैं कि भी हमारे पास आके पकड़ ना ले, इसलिए भाग रहे हैं आगे आगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।